तो गाइस ये देखो अपने पास बहुत सारे टॉयज हो गए। ये देखो, वाह गाइस इतने सारे टॉयज है। अब अपन एक एक टॉयज को जंप करवाएंगे। वाह, सबसे फर्स्ट नंबर पे है ऑटो रिक्शा। वाह ये देखो, ब्लैक और ये और येलो कलर का, ये गया बूम, ये गया वाह। और ये आ गया येलो और ग्रीन वाला ऑटो रिक्शा आ गया, इसको भी जंप कराएंगे। ये गया बूम। और ये देखो गाइस, ये तो सबसे बड़ा वाला ऑटो रिक्शा है। वाह, ये भी जंप करेगा। नो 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 नो, ये गया वाह। और ये आगे देखो, ये देखो डंपर। और वाह, उई इसमें डंपर में कौन बैठा है? क्रोकोडाइल। और ये अपना है हॉर्स, इनको भी लेके चलेंगे। बम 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 बम, ये गया गया और ये जंप किया। वाह ये देखो, और ये देखो वाह नंबर्स वाली कार। वाह येलो कलर और ये नंबर्स वाली कार, इसको भी जंप कराएंगे। चलो चलो चलो, बम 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 बम, ये गया वाह। और ये आ गई अपनी कार। वाह ये तो ओपन कार है गाइस, इसको भी लेके चलते। बम बम बम, ये गया वाह। वो ये क्या है? मेट्रो ट्रेन। ओ बिना पटरी के ट्रेन चल रही है। वाह ये गई, ये जंप किया वम। और ये देखो गाइस, वाह स्पाइडरमैन वाला कार बहुत खतरनाक चलती है गाइस, इसको चल के दिखाते हैं। ये देखना कैसे जाएगा। ओ नो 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 नो, ये गया, ओई ये तो गया। और ये देखो वाह, डोरेमोन, डोरेमोन ढोल बजाएगा। चलो चलो चलो, ढोल बजाओ। वाह वेरी नाइस, चलो इसको लेके चलते। बूम बूम बूम, चलो नो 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 नो। और ये आ गया अपना एरोप्लेन। वाह एरोप्लेन उड़ के जाएगा बूम। और ये जंप किया डोरेमोन के ऊपर से, बूम ये गया। और ये आ गया अपना जेसीबी, जेसीबी चलेगा, जेसीबी बम बम बम। चलो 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 चलो, ये जेसीबी आ गया, जेसीबी को यहाँ रख देते। और देख के आ रहे, ये आ गया हॉर्स। वाह और चलेगा। ओ नो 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 नो, ओए ओए ये क्या कर रहा है? वो आगे चलो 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 चलो, बम बम बम, ये जंप किया। वाह वेरी नाइस, और लेके चलते हैं। और ये देखो वाह, फिश वाला गाड़ी है, फिश वाला गाड़ी चलेगा। बम बम, ये उड़ा बूम। और ये जंप किया गाइस। वाह बहुत मजा आया। ये देखो डंपर, डंपर में कौन है? ऑटो रिक्शा। वाह ऑटो रिक्शा को लेके चलते हैं पहले। ये ऑटो रिक्शा चलेगा, धुन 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 बम बम, ये गया ये गया। और नो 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 नो, और ये जंप कर रहा। वाह वेरी नाइस। अब डंपर को लेके आते, डंपर नो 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 गिर जाएगा। ओए इसको लेके चलते। नहीं नहीं गिर जाएगा, सही ढंग से चलो भैया, सही ढंग से चलो। और ये जंप किया। और नो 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 नो, वाह वेरी नाइस। और अब ट्रैक्टर को लेके आते, ट्रैक्टर में क्या है गाइस? ट्रैक्टर में येलो कलर वाला कार है, ये तो रोबोट भी बन जाता है। वाह वेरी नाइस। अब ट्रैक्टर को लेके चलते हैं, ये ट्रैक्टर चलेगा अपना। बम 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 बम, ये गया। ओए ओए गिर जाएगा, सही ढंग से चलो। और ये गया, ये जंप किया। वाह वेरी नाइस। अब येलो कलर वाली कार लेके आते हैं। ये देखो वाह, पुलिस वाला कार लग रहा है ये तो, ये भी जंप करेगा। नो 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 नो, ये अपने पास कितने सारे टॉयज हो गए गाइस। ये देखो वाह वेरी नाइस।